स्वागत है आपका अपनी यूट्यूब चैनल एनके क्लासेस पर दोस्तो आज इस वीडियो में परिच्छा की द्रिख्टी से बहुत ही महापूर प्रस्न जी हाँ दोस्तो कच्छा नौमी बीसे समाजी विग्यान का प्रस्न सदा बहार बन के बारे में लिखे आपका प्रस्न साथ यो सदा बहार बन के बारे में लिखे कच्छा नौमी बीसे समाजी विग्यान का इस प्रस्न का उत्तर मैं आपको सरलेवम सठीक सब्दों में बताओंगा ताकि जब भी आप उत्तर पुस्ती का पल लिखे तो आपको पूरा का पूरा नंबर मिल सके दोस्तो जिस तरह से मैं आपको बताओंगा उसी तरह से आपको लिखना है आपका एक नंबर भी नहीं कटेगा चलिए फटाफट वीडियो स्टार्ट करते हैं वीडियो स्टार्ट करने के पहले आप से उक्रिकेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल A.N. के क्लासस पर नए हैं तो चैनल को दिल से सब्सक्राइब कर प्यारा सा कमेंट कर वीडियो को लाइक कर दीजेगा क्योंकि यह चैनल आपके लिए बहुत ही महाकपूर होने वाला है चलिए फटा फट बिना टाइम वेस्ट किये उसका उत्तर देख लिजिए तो साथियो सबसे पहले उत्तर का हेडिंग डाल कर इसके उत्तर में लिखेंगे यहां से आपको लिखना है ये सदा हरित बन है उत्तर में लिखना है ये सदा हरित बन है इन बनों के ब्रच किसी रितु विसेस में अपनी पत्तिया नहीं गिराते यानि कि जो ये बन है तो किसी बिसेश रितु यानि कि रितु बिसेश में अपनी पत्तिया नहीं गिराते समानता ये ब्यन 200 सेंटी मीटर से अधिक बारसिक वर्षा वाले छेत्रों में पाए जाते हैं इन बनों का ब्यापारिक उप्योग में कठनाई होती है आबनोस, महोगनी, एवोनी, रवर तथा, रोजबुड इन बनों के प्रमुख ब्रच्छे हैं आपको इस तरह से लिखना है बहुत ही सरल है तो साथियो या प्रस्णक जो है आपका बहुत ही इंपोर्डेंट है परिच्छा की दृष्टी से बहुत ही मात्पोर्ण है और इसका उत्तर आपको इसी तरह सरालेवम सठीक सब्दों में लिखना है एक बर मेरे साथ रिपेट करिए ताकि आपसे भी याद हो जाए रटने के अबसक्ता ना पड़े ये सदा हरित बन है इन बनों के ब्रच की सिरितू विसेस में अपनी पत्तिया नहीं गिराते समानता है ये बन 200 सेंटी मीटर से अधिक वार्सिक वर्सावाले छेत्रों में पाए जाते हैं इन बनों का ब्यापारी कुप योग में कठनाई होती है अब आबनूस महोगनी एबो नहीं रवर्त था रोजबूड इन बनों के प्रमुक ब्रच हैं आपको इस तरह से लिखना है वीडियो का ऐसा लगा कमेंड में जरूर बताईएगा दोस्तों है चैनल आपके लिए बहुत ही मातपूर है सभी बीसियों का इंपॉर्टन कॉस्चन पर इच्छा संबंदी ज का ओतर याओादर हैजयो का इंपूर्टन का इंपूर्टन को इंपूर्टन